क्या आपने कभी मोला मछली के बारे में सुना है? यह पृथ्वी की सबसे भारी हड्डियों वाली मछली होती है। मोला का वजन 1000 किलो से भी ज्यादा हो सकता है। इसे सनफिश के नाम से भी जाना जाता है। यह मुख्य रूप से गर्म समुद्री क्षेत्रों में पाई जाती है। इनकी औसत लंबाई 3 मीटर तक हो सकती है। मोला मछलियां अक्सर सतह पर आराम करती दिखती हैं। इनकी त्वचा बहुत मोटी और खुरदरी होती है। एक मोला हर साल लाखों अंडे देती है। और जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।